Good afternoon, friends. My greetings to the National President Ujjwala Singhania, the Presidium, the past Chairs Council, and the GB members. Vedanta of business, the topic of today's discussion. And who can explain this better than the man who built a business spanning many continents, a business which is amongst the largest minerals, mining, and metals company, having substantial operations in oil, gas, and power as well. Friends, Vedanta's annual revenue has grown from 1 million to over 15 billion in just the past decade, and it contributes around 1% to India's GDP. What a phenomenal growth story. Mr. Anil Agarwal, the founder and chairman of Vedanta Resources Limited, has built this from scratch. He is proud of his humble beginnings and humble about his resounding success. Mr. Agarwal has been conferred with many awards, the Business Leader Award by the Economic Times, the Mining Journal Lifetime Award, the Ernest & Young Entrepreneur of the Year Award, Annual Asian Achievers Lifetime Award. He's also featured by the Fortune magazine. Also commendable is his strong commitment to philanthropy. He believes that businesses must give back to society and has pledged 75% of his wealth for social good. The social impact of his work and of his foundation can be seen in education, healthcare, water, and sanitation, sustainable livelihood, skilling, sports, and culture. In fact, he's ranked amongst the top 5 philanthropists in India. In conversation with this starring personality in business, we have with us Ms. Priya Sehgal, the senior executive editor at NewsX. She has nearly 3 decades of experience in journalism, and she has authored The Contenders, a book about leading new generation politicians. A current affairs show, The Roundtable, and Cover Story are very popular for their in-depth and unbiased discussions and reportage. I would now like to request our National President Ujjwala Singhania to address us. Thank you, Sunera. Namaste. A very good afternoon to everyone. A warm welcome to Mr. Anil Agarwal. Thank you for giving us your valuable time and addressing us today. Swami Vivekananda, who was one of the greatest advocates of the Vedanta philosophy, seems very relevant today. Take up one idea, make that one idea your life. Think of it, dream of it, live on that idea. This is the way to success. Who could be a better example of this thought? None other than the founder and the chairman of Vedanta Resources, Mr. Anil Agarwal ji. Today, Flo brings you the story of a humble and ordinary man who turned both his life and businesses extraordinarily. His intelligence, strategic decisions, and highly efficient leadership skills have come a long way ahead on the road of development, starting from copper and then to steel, aluminium, zinc, iron, power generation, and many more. Along the line, made sure there was no harm to nature. Mr. Agarwal, your story motivates young leaders to achieve their dreams. Flo is one of the oldest business chambers for women with over 8,000 members across 18 chapters. My focus as 38th president of Flo is to increase women's participation in mainstream economy. At Flo, we are training women to be independent board directors. The first 100% woman-owned Flo Industrial Park has been set up in Hyderabad with 25 manufacturing units and with an investment of 250 crores. We have adopted over 130 villages across India to empower rural women. Most importantly, we are building a woman-centric startup ecosystem. Anil ji, your support and guidance in this is much needed. The objective of a business is not just making profit. With a motto, Desh ke liye, Desh ke saath, Vedanta has always been working towards the welfare of the society. I would also like to welcome Ms. Priya Sehgal, Senior Executive Editor,
News X, Sri Anil Agrawalji, as a token of our appreciation and gratitude, we like to present you a memento and a green certificate. Priya, we also would like to present you a green certificate. May I request the ID to share it on the screen? Very nice. I would request Priya to take the session forward. Thank you, Ujwala, and also for Flo for organizing this event, and Anilji for joining us. It's very good to have you here, and I'm going to enjoy this conversation with you. But first of all, I would really like you to tell us in a few words about your story. You began as a scrap dealer, and now you're a multi-millionaire. You're a global, head of business. Vedanta is all over the country, all over the, actually global presence is there. So your story really is something that will also motivate us, and also tell us how you grew. You're a first generation entrepreneur. So thoda sankshep mein, if you can tell us your story, we'll all be very interested. No, pleasure. First of all, for the very nice, to have a very kind word. And I have Ujula, she talked very nicely. Priya Sagar and Sunira Chamaria, past chairman. Very nice to be among you. It is my pleasure to be with all so talented women. I was a little nervous. I never had this experience of so many women and men, only myself, to be among with you. It is, and how beautifully you are presented, presentable. Humne yehi suna hai ki aaj ke din mein, one, there is no old age. When you grow, you become young and you remain young, and with a cosmos mercy, you move on. So there is no old age, which I can, everybody represent the way you present yourself, how you come across, to be with among all the talented women. It's a pleasure. It's absolutely pleasure. I always believe that the women is really open the door. Anything, if you see, they are the one, though the some of the men are working in the front, but if you see the canvas which they hold, it is amazing. Whether it is a family with a business, I've always seen in my life, in my crisis, my mind does not work. But then the four women in my life, whether it's my mother, whether it's my wife, my daughter, and my granddaughter, which is 6 years old. They all four, I can see they are around me. And they are so different. They are different. Women are different. And the way they have bring in courage, which I don't think men can do. I'm not comparing anything, but this is the experience I have. So I'm among one of you, very simple. I come from Bihar. I live till the age of 19 in Patna and that area. And then I got the opportunity, took a train. And when I arrived to VT station, I remember that I had a steel box, which used to be have in the pastime, and a bedding, which used to have in three tire. You used to spread that and you sleep on that. One side was the bed, other side was my steel bag. I came out of this VT station, and I never seen something like this in my life. What a city. I have only seen in the movie, and I was seeing in myself. And I've gone to some place where I had my relative, but they didn't encourage me to stay with him. Then I went to the Kalva Devi at 27 rupees bed. There was four bed in one room, and you can put your bag inside the bed and you can be there.
And only determination I have that I have to be here. I couldn't speak a word of English except yes and no, but a lot of determination. First thing I asked them, which is the temple everybody worship? Because let's hold the feet of that temple and request and pray that I can stay in Bombay. And they, I have been told there are two temples. One is the Mumba Devi. Another was in Varli is Ganesha temple. There are two temples. So Mumba Devi temple was next door. I started going, praying every day that hold me here. And then my father sent me some money. And then we started that scrap business. But I enjoyed every moment because in Patna, I never seen the tall building. I never seen so beautiful people on the street, and they're freely moving because we never used to see this movement in Patna and Bihar. And for us, we were not accustomed to speak my mother or somebody, ladies visiting our home, to talk to any ladies. I was very nervous to talking to any female, but I was practicing every day, trying to make sure that I speak few words. It was very interesting time, but every day preparing myself. And I used to think that I remember I had a black trouser and a yellow shirt. And I used to think this is one of the best dress I have. When I was walking on the street, somebody called me, taxi. And I said, well, whom is calling? I realize I have a black pant and the yellow shirt, and people are addressing me. I was a little plump, more than this, and people will call me from behind, hey, Mote. And I said, "Arey, Papi, mere ko to nahi bol raha." So you know, with these things, I have grew up with lot of determination. At the same time, wanted to enjoy my life. To make sure, very curious. I remember when I made some money, I used to go around Taj Mahal Hotel, Oberoi Hotel, and wanted to stay and found out how much it cost. At those days, it was costing 180 rupees. And I could see that I can afford that. But I have no courage to go and check in the counter because I have no confidence how I'm going to talk to these girls and how I'm going to book myself. So I found out somebody who can speak English, who looks good. And I requested him, can you come with me? And I want to stay one day in Oberoi Hotel. It was just started. So he's checking me in. And then I stayed, except the paying the hotel room, whether it's washing the clothes or getting the food, I will go outside and do that, but come back and just to show, because somebody told me, dress and address is very important. So I said, let's do that. I used to smoke cigarette. So I will have a 555 cigarette packet, but I put an inside Will cigarette, Will's, because that's what I could afford. But I always show that I'm holding a 555 packet in my hand. Last 20 years, I have not smoked, but at that time I did everything. Only the thing which I used to see in the movie was Vet 69, in old movie. And I never seen physical Vet 69 bottle. And the dry, it was a dry Bombay. So my friend was studying Ajay Anand in JVS College. So I went to him and he'd been very nice to me. He was a model and he has shown me a Bombay. And I told him, can I see the bottle Vet 69? So these are my initial, whatever my desire was, one after other, never seen a disco, never seen people around. So that has helped me one after other to fulfilling my desire. At the same time, always keeping in mind that I have to be here. I have to establish myself. It was a journey which you can think of a movie, you can think what I have gone through,
So I started scrapping, picking up scrap from the cable company, and then selling that scrap into the foundries. And sometime I can share one more story, which is very interesting, that I used to walk around across the reception area. I never seen so beautiful people in my life. And I used to just walk around that reception area just to see those girls who was checking in, booking in, and I used to walk around. And that was my pleasure. That was my pleasure. And this is how we started. So to go on, always wanted to have a cable factory, because I used to collect scrap from the cable factory. There was a factory called Shamshir Sterling. And Shamshir Sterling went to the receivership. It went to the auction, and with Syndicate Bank, I keep going around them. It took long time, 1.5-2 years to get that factory. Some money my father has given, some money I borrowed and acquired that factory. That 10 years, a lot of union, a lot of problem. But I learned all the trick of the trade, how to live in Bombay. Then I acquired a flat of 400 square feet. I was not married that time. I married after 2 years. So my wife joined me from Patna. My mother was not ready to leave my wife. She says, no, you cannot take. She has to leave this house. You can visit here. And how difficult it was, because my wife has to be in Pallu. She has to cover her head, and she has to do all the homework. And my mother was not ready. I persuaded her. I wanted her to wear salwar kurta. That was my desire. That kisi tarah ki meri wife salwar kurta pehen ke mere ko dikhaye. But my mother never allowed that. So when we come to Bombay, she started wearing salwar kurta. It was amazing. One after other, we keep on working. And then life goes on. I find that the credibility is not there. Bank is not accepting. But I always wanted to list my company. I listed my company. And that I listed at 2.5 crores, then 5 crores. And then I built a very nice factory for copper. It was very difficult. And my value was not coming. My value was not coming. $40 million. So I said, look, 300, 400 crore, my value is much more. And then I started founding about kahan ja sakte hain. So logon ne bataya ki, sabse pehle to unhone bataya ki, agar aap America jaake, if you have a baby in America, you'll get an American passport, aur aapke sare problem dur ho jayenge. Mere ko samajh mein nahi aaya, lekin maine kaha chalo chalte hain. So I persuaded my wife. I already had a son. She says, we don't want any more children. But she became pregnant in America. We lived there for a couple of years. Had an apartment in Parker Tower in Queens, $500 a month. And my daughter was born, Priya. And then we came back. Narasimha Rao government came. Narasimha Rao government was an eye-opening. He was very positive about the business. And he opened the door, because there was a huge club. Nobody will allow you to get into that club. You cannot start anything. And Narasimha Rao opened the door, and we established our business in India. The value was not coming. So I thought, somebody says, London is a good place. So overnight, we moved to London. I took the Hilton Hotel, 2 rooms, one for my children, one for myself. And I said, I'm going to list my company here. And I bought a service office. And I said, which is the best office here? This is Mr. Mittal. Alan Mittal has bought an office in Barclay Square. That is the best building. And I found out that there is a service office. I got a service office. I said, I need such an office that when people come, they feel like there are many people. But I have to pay the rent for my office. So that's it is in 98
I moved to London with some small office. Then I went to all the bank and says, I want to relist my company. Everybody started laughing, but keep on working. It took me almost 1 year, but you will not believe I've created a phenomenal board with Mr. Chidambaram was on my board. It was very difficult to persuade him. Our Naresh Chandra, who was the cabinet secretary, ambassador to US, I took him on the board. All other were English, Sir Brian Gilbertson, who was the BHP chairman, Sir David Goldbooth, anybody and everybody we took on the board. I was the only person who was owner-driven man on the board. And we established that company. And you will not believe, we listed our company in 2003 at $2 billion. Same share which was listed in India. I've delisted those shares and listed here. And we got $2 billion. And never look back. We acquired several companies. We had 17 companies we acquired. Each company has done well and trusted the people, created the team, and in this process, I always had a focus. One of the things I must say that the not because you people are here, my experience with the ladies officers were amazing. I had a CEO in Africa. We acquired the company, and she did phenomenally well. I had another CEO, Cynthia Carroll. She transformed our company. This is one thing I'm realizing, that this is your time. This is your time. This is the time where you, what you can do, I think nobody can do. The way I see, whether it's a banking field, whether it is your own business, a startup, you talk about the entertainment industry, you talk about any politician, the way that once ladies are convinced, I always find initially, if they are not convinced, you'll not be able to take work from them. But if they are convinced, they are so focused, the way they deliver, nobody deliver. So this is my experience. Today also, at least you see the Roma, she's handling the complete PR. Amazing, the way she opened the door, the way she project me, it is amazing. I see my head of HR, and they all are, in general, very ordinary people, deliver extraordinary work. I always surround with the youngster, at least 4 or 5 youngster, which are come out from the college, 3 or 4 are girls. They're like my family, they stay with me. And the way we have to make them comfortable. We have to learn from the youngster. The youngster knows better than us. They are very fertile. The energy level, what they have, we don't have. We always think of the politics. They are very straightforward. Once they develop a respect for you and you make them your friend, the delivery will be phenomenal. So this is how I see. India, I have a huge... I really don't know why my country is poor and why we don't have job. I'm literally a geologist, and the kind of location what we have, 3 sides, sea, human resource, natural resource, talent resource, entire world run with the Indian women. If you see, even in... you see the vice president in the US, you see our Priti Patel in London, you see several CEO of the world, they all are women.
Anilji, what about India? In India, we don't have India. You said Indian women, I mean, women are there at the door. But India mein to glass ceiling hai na. I don't see so many women at the top. Darwaze pe aap chhod dete aap log humko. Nahin. Ye baat nahin. Aap dekhiye, 2 saal pehle, 60% jitni bhi banking institution thi, un sab ki CEO women thi. Sab ki CEO, chahe Axis Bank le lijiye, ICICI ले लीजिए, एनी ऑफ द इंश्योरेंस कंपनी ले लीजिए, सबकी जो थी वो विमेन ही थी, और जो उन्होंने आगे बढ़ाया किसी ने नहीं बढ़ाया. ये आप मान ही नहीं सकती. आज के ये टाइम आप ही लोगों का है, हम लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया, हम लोगों ने तय किया फैमिली में कि 25% से ज्यादा तो हम लोगों को चाहिए ही नहीं. अगर नाम के वास्ते 100% रहेगा, आप उससे ज्यादा यूज ही नहीं कर सकते हैं. हम लोग के पुराने टाइम में भी हम लोग ट्रस्टी बन के ही काम करते थे. वंस यू आर ट्रस्टी, देन यू आर यू डू द बेस्ट जॉब. एंड हमने देखा कि जो मेरी लाइफ का एम है, सबसे बड़ा एम है कि 8 करोड़ बच्चों को हम मेन स्ट्रीम में लेके आए, वेदर इज ए फूड, whether their education, whether their health, and 2 crore women, उनको skill development करा के, क्योंकि जल्दी शादी हो जाती है, 14-15-16 साल में शादी हो जाती है, 3 बच्चे हो जाते हैं, 3-3, 4-4 बच्चे हो जाते हैं, completely exploited. हम लोगों ने बहुत experiment किया, सारी दुनिया हमारे साथ लगी है, सब लोग हमारे साथ लगे हैं. हमने देखा है most of the women has talent, amazing talent. कोई किराने की दुकान कर रही है, कोई ब्यूटी पार्लर कर रही है, कोई चक्की का आटा लगा रही है, कोई स्किल डेवलपमेंट में बहुत आगे हैं, कोई एजुकेशन की फील्ड में जा रही हैं. हमको आज तक ऐसी एक भी वुमन नहीं मिली जो कि आगे नहीं बढ़ रही है. हम लोगों ने नंदघर का प्रोग्राम चालू किया. मेरी इच्छा है कि 1 लाख नंदघर टर्न हो टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट के साथ में, जिसमें कि सोलार हो, उसके अंदर टीवी लगा हो, उसके अंदर हमारे पास बोरवेल हो. ये सब बातें हमने की हैं, और इससे हमने देखा है कि वो एक सेंटर हो जाता है जिसमें कि सुबह हम बच्चों को पढ़ा लेते हैं, दिन में लेडीज आती हैं, वो इसकी डेवलपमेंट में लगी हैं, और ये हिंदुस्तान पूरा चेंज होगा. जो जो टीवी है, जो कम्युनिकेशन है, उसकी वजह से बहुत हिंदुस्तान आगे आ रहा है. आपकी वर्ल्ड व्यू अनिल जी इज वेरी सोशलिस्ट, जैसे कि फिलैंथ्रोपी भी बड़ी कर रहे हैं और जैसे कि आप CSR में भी बहुत कर रहे हैं, लेकिन इंडिया में आपको क्या लगता है, अभी रेडी हम, बिकॉज अभी सब कहते हैं कि सोशलिस्ट माइंडसेट से आगे बढ़ो. आपने नरसिम्हा राव की बात की, ही टुक अस टू अ कैपिटलिस्ट टर्न. सो इंडिया के लिए कौन सा मॉडल सही रहेगा? नहीं, इंडिया में सबसे बड़ी बात है कि जो आज अगर हम लोग $100 या 100 रुपीज इंडिया में है, तो 70 रुपीज जो है वो इम्पोर्ट में चला जाता है. ऑयल खरीदने में, सोना खरीदने में, चांदी खरीदने में, आपके इलेक्ट्रॉनिक गुड्स खरीदने में, जितनी भी चीजें हैं सब इंपोर्ट में चली जाती हैं. वो सारी की सारी चीजें हमारे यहाँ हैं. ये मैं लंदन में बैठा हूँ, मैं ये बता सकता हूँ कि हिंदुस्तान को कोई भी आगे बढ़ने देना नहीं चाहता है. सब ये चाहते हैं कि हिंदुस्तान एक मार्केट बना रहे, वहाँ पर प्रोडक्शन नहीं हो, NGO को लगा देते हैं और दुनिया भर के चार्जेस लगा देते हैं. हम लोगों ने खेती के मामले में हमने प्रोग्रेस की है, आज हम सेल्फ सफिशिएंट हो गए हैं खेती के मामले में. अब लेकिन वहां पे हर चीज का सपोर्ट करना पड़ता है. बीज खरीदेंगे तो आपको सपोर्ट करना पड़ेगा, इलेक्ट्रिसिटी देनी पड़ेगी, होगी तो फ्री देनी पड़ती है. अगर उसका जो उपज होती है उसको बेचते हैं, लेकिन ये तो प्रोसेस चालू हुआ है. एक ये प्रोसेस चालू हुआ है कि कम से कम और लोग आगे आ सकते हैं. आज कोई भी आदमी चाहे, आज 20 साल पहले एक पर्टिकुलर वर्ग के लोग ही आगे आ सकते थे. आज के दिन सबको अपॉर्चुनिटी मिलनी चालू हो गई है, हमारी बॉर्डर इश्यू जो हमारे बहुत बड़े प्रॉब्लम थे वो भी पहले से कम हुए हैं, तो जो हमारे पास आज लार्जेस्ट डिपॉजिट है ऑयल का, लार्जेस्ट डिपॉजिट है हमारे गोल्ड का, ये जो जितने भी हमारे पास डिपॉजिट हैं उनको हमको एक्सप्लोर करना पड़ेगा. उनको एक्सप्लोर करके और वो गवर्नमेंट नहीं कर सकती है, ये हमारे एंटरप्रेन्योर को, हम लोगों को लॉन्ग रोप देनी पड़ेगी. वो ही पार्टनर्स बाहर से लेके आएंगे.
आप लोग आगे बढ़ेंगी और उसका काम वो आगे बढ़ेगा। जितना आपको विश्वास नहीं होगा, हम लोगों ने 5 साल में 3 लाख रुपए से ज्यादा गवर्नमेंट को टैक्स दिया। ये टैक्स कोई इसलिए कि 50% टैक्स नेचुरल रिसोर्स में गवर्नमेंट को जाता है, तो ये प्रोडक्शन बहुत होना बहुत जरूरी है। और इसमें उसके साथ में छोटी छोटी इंडस्ट्रियां लगेगी जो वो चीजें प्रोसेस होनी चालू हो जाए। आप एक राजस्थान एक ऐसी जगह है जहां की सबसे ज्यादा खनिज है, हिंदुस्तान का सबसे बढ़िया पत्थर वहां है, रॉक फॉस्फेट वहां है, ऑयल वहां है, चांदी वहां है, हर चीज आप कह सकते हैं वहां है उसको हम, और वहां पे व्यापारिक बुद्धि है, उसको आगे बढ़ा सकते हैं। और भी जगह है उनको आगे कर सकते हैं। गवर्नमेंट के दिमाग में आ गई है कि दो तरह की दुनिया है, एक है सोशलिस्ट कंट्री जहां की गवर्नमेंट काम करती है, चाइना है, रशिया है, लेकिन हिंदुस्तान एकदम अमेरिका के पैटर्न के ऊपर है जहां पे कि डेमोक्रेटिक है, डेमोक्रेटिक में गवर्नमेंट डज नॉट रन द बिजनेस। तो हिंदुस्तान में इज अ प्लेस ऑफ एंटरप्रेन्योर, इन इंडिया इज अ प्लेस ऑफ वुमेन लाइक यू हु आर सो टैलेंटेड। हमारे में सबसे अच्छी बात है कि हम टॉलरेंट हैं। हम नेबर से टॉलरेंट रखते हैं, फैमिली से टॉलरेंट रखते हैं, जॉइंट फैमिली रहती है, जॉइंट फैमिली में भाई से झगड़े रहते हैं, भतीजे से झगड़े रहते हैं, फिर भी हम अपना रिश्ता निकालते रहते हैं, आगे बढ़ते रहते हैं। तो ये बहुत बड़ा, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है। हाँ, तो ये इसका हम लोग हर चीज का एक एडवांटेज ले लें, इसका एडवांटेज ले लें। अगर क्राइसिस के टाइम में हिंदुस्तान एक हो जाता है, अगर नॉर्मल तरीके में अगर हम लोग एक हो जाएंगे तो ये हिंदुस्तान कहां से कहां चला जाएगा। और जो आप लेडीज में जो टैलेंट है, जो मैंने देखा है हमारी कंपनी में, आज एवरेज में हिंदुस्तान में पूरी दुनिया में 44% लेडीज जो है वो एंटरप्रेन्योर है, हमारे हिंदुस्तान में 20% है। इसको बढ़ा के 20 को हमको 40 करना है, क्योंकि आज इंडियन लेडीज आर मोस्ट प्रेजेंटेबल इन द वर्ल्ड। आप कहीं जाएंगे अगर आप इंडियन लेडीज हैं और आप वॉक कर रही हैं तो आपको लोग एक नजर से उठा के जरूर देखेंगे। तो इसका एक बहुत बड़ा एडवांटेज है, आप जब बात करती हैं तो आपकी बात में एक फर्क है। सवाल करूं थोड़ा पर्सनल है, लेकिन फिर आप लंदन में क्यों आए? बिकॉज यू आर सो मच पैशनेट लव फॉर योर कंट्री दैट इज कमिंग आउट, आपका बिल्कुल दिल तो इंडिया में ही है, तो आप व्हाई यू नॉट लिविंग हियर? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैं इंडिया में था, कोई मेरे को पैसा नहीं देता था, कोई इज्जत नहीं देता था, बैंक में घूमते रहते थे, आधा आधा दिन बैंक में वो ग्लास का डोर रहता था बैंक के मैनेजर का, 50,000 का चेक पास कराना है, उसके चेहरा देखते रहते थे, कभी उसके लिए पान लाते थे, कभी उसके बच्चों को स्कूल छोड़ने जाते थे। तो जब यहाँ आए तो अब हमको 15,000 करोड़ तो लोगों ने मेरे हाथ में दे दिए। तो मैंने यहाँ पर आज आने के बाद $35 बिलियन मैंने इकट्ठे किए और सारे के सारे पैसे मैंने हिंदुस्तान में लगाए। बहुत सारे लोग बोलते हैं आपने सेंटीमेंट में लगा दिए, आप इन पैसों को दूसरी जगह लगाते हैं तो और आपको फायदा होता, बट सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। एक तो एक चीज को पकड़ के चलना ही पड़ेगा, हमारी बीवी है, हमारा बच्चा है, हमारे देश है, उसी के बारे में हम सोचेंगे। लंदन में बैठे हैं तो एक यहाँ की कंपनी लिस्ट की, लोगों ने कहा अमेरिका आप इंग्लिश नाम रखो, बहुत सोचा समझा, फिर हमने कहा हमने वेदांता ही नाम रखेंगे। लोगों को बहुत पसंद आया, वेदांता के नाम से हमें पैसे मिलने लगे। तो वेदांता का थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे कि आपने ये नाम चुना क्यों, इनफैक्ट ये मैं आपसे पूछना चाहती थी। हाँ, कोई भी आता उनको उनकी अवभगत करते हैं। हमारे पास कोई भी बुद्धिजीवी लोग आते हैं, चाहे कोई साधु महात्मा आते हैं, चाहे कोई फकीर आते हैं, उनको बुलाते हैं, बात करते हैं, उनसे बात करते हैं। तो एक हमारे पास एक और बहुत बड़े साधु आए, उन्होंने वेदांत के बारे में बात की, वेदांत। तो मैंने कहा, मैं उसमें नाम लिस्ट कर रहा था, मैंने कहा हमारी कंपनी का नाम वेदांत रख दें, बोला हाँ जरूर रखिए। तो वो एक नाम समझ में आ गया, लोगों से बात की। लारा फास्ट हमारी जो लंदन स्टॉक एक्सचेंज की प्रेसिडेंट थी, उनसे बात की, शी सेड आई हैव नो ऑब्जेक्शन। तो वो नाम चल गया, तो नाम अच्छा लग रहा है, तो ये वेदांता का नाम हमने रखा, वो आगे बढ़ रहा है।
आपने फिल्म की बात की, आपकी लाइफ पे तो कोई फिल्म नहीं बन रही है, बिकॉज इट्स द स्टोरी इज बीन वेरी इंटरेस्टिंग. आई हैव बीन सीइंग द कमेंट्स आल्सो, सब कह रहे हैं इंस्पिरेशनल है, इट्स यू नो टोटली मोटिवेटिंग. सो आई एम श्योर देयर इज सम मूवी इन द मेकिंग ओवर देयर. बड़ा अच्छा है, तीन चार प्रोड्यूसर आए हुए हैं, लगे हुए हैं, बात कर रहे हैं. मेरे को भी टाइम नहीं मिल रहा है, थोड़ी शर्म भी है कि अभी क्या बात करेंगे. हम सब भी बहुत बड़े बड़े लोग हैं, बट अच्छा लगता है जब पीछे मुड़ के देखते हैं तो बहुत अच्छा लगता है. हर तरह की चीजें देखी हैं, हर और ऐसा हो ही नहीं सकता है कि आप जो चाहें वो नहीं हो सकता है. ये बात तो पक्की है कि नेवर गिव अप, और फेलियर तो होना ही चाहिए. फेलियर होगा तो उससे और आगे बढ़ेंगे. और आपके साथ में अगर कोई लेडीज जुड़ी हुई नहीं है और तो वो तो फिर आप आगे बढ़ ही नहीं सकते. ये तो मेरा फुल कन्विक्शन है कि और आप लोग खुद भी इतना आगे बढ़ सकते हैं, इतनी पोटेंशियल है हिंदुस्तान में, क्योंकि आपको आपके लिए सबसे पहला दरवाजा आप ही लोगों के लिए खुलता है. पहला दरवाजा आप ही लोगों के लिए खुलता है. तो जो आप लोगों में क्षमता है, बच्चों को भी आगे बढ़ा रहे हैं, फैमिली को भी चला रहे हैं, हस्बैंड को भी संभालते हैं, अपना बिजनेस जो अपना हुनर है उसको भी आगे आप आगे लेना चाहते हैं. सब में आप में कोई ना कोई हुनर है, उसको आपको 10 गुना आगे बढ़ाना ही है. 10x, हर चीज को 10x करना है. और 10x करने की आप में क्षमता है, और उसका जो मजा आएगा, पैसा कमाना, पैसा तो एक बाय प्रोडक्ट है, पैसा तो आएगा ही आएगा, लेकिन जो सेटिस्फेक्शन आपको मिलेगा, जो मेरे में एक हुनर था उसको मेरे को आजमाने का, दुनिया तो एक ऑडिटोरियम है. कुछ लोग स्टेज पर हैं, बाकी लोग ऑडियंस में हैं. आपको तय करना है, अगर आपको स्टेज पर पहुंचना है ऑडियंस से, तो आपको थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट करनी पड़ेगी. और आप, देर इज नो क्वेश्चन कि आप स्टेज पे, जैसे आप लोग बात कर रही हैं, उज्वला जी ने बात की, क्या इतनी इतनी अच्छी तरह से बात की है. तो ऐसी ऐसी लेडीज हैं, तो उनमें बात करने का हुनर है, वो देर इज नो क्वेश्चन कि वो स्टेज पे नहीं पहुंचेंगे. आप लोगों को पॉलिटिशियन तो बनना ही पड़ेगा, क्योंकि आप ही लोग देश को सुधार सकती हैं. और आप लोगों को जितना कॉन्फिडेंस जनता को आप लोगों के ऊपर है, आदमियों पर कम रहता है. अगर आप, और उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों को कहीं ना कहीं लोग बोलते हैं हम सोशल वर्कर हैं, सोशल वर्कर से ज्यादा कुछ होगा नहीं जब तक कि आप पॉलिटिशियन बन के पावर हाथ में नहीं आएगा, क्योंकि आप लोग पावर को मिसयूज नहीं करेंगे. और आप लोग हरदम यही देखेंगी इससे देश का भला कैसे हो, सोसाइटी का भला कैसे हो, इससे में ही आपका मन लगेगा. और ये बात मेरे मन में बैठी हुई है कि जो भी वुमेन पॉलिटिशियन हुई है, अगर उस सही ढंग से चली है, तो उन्होंने जरूर कुछ चेंजेस लिए हैं. आप इंदिरा गांधी को देख लीजिए, जो जो उन्होंने कारनामे किए, मैंने कभी हम लोग बांग्लादेश को नहीं अलग कर सकते थे, भिंदरवाला को के ऊपर 500 आदमियों का वो नहीं कर सकते थे, जो वो वॉक एंड टॉक करती थी जिसका हिसाब नहीं था. तो हमारे जो लेडीज हैं उनमें अलग ही एक ताकत है. हमारे यहाँ मार्गरेट थैचर थी, ये पूरा का पूरा इंडिया था, इतना बुरा हाल था, उन्होंने रातों रात, आज अगर आप लोग रहती तो पूरे हिंदुस्तान को प्राइवेटाइज कर देती, पूरे हिंदुस्तान को आप लोग 10-10 गुना प्रोडक्शन बढ़ा देती. आप लोगों में पावर है जी. आपके कोई रिग्रेट्स हैं, जैसे कि आपने लुकिंग बैक की बात की, सो एनी फेलियर, एनी थिंग दैट यू वुड हैव लाइक टू डू, व्हाट इज योर मोस्ट फेलियर जो आपको सबसे अभी भी थोड़ा रिग्रेट होता है? एक लाइटर नोट पर है, एक हैवियर नोट पर है, एक हमने कम, कोई रिग्रेट नहीं है, बट हमने वर्ल्ड की एंग्लो अमेरिकन जो कि डीबीआर थी, जो कि वर्ल्ड के सारे सबसे ज्यादा डायमंड बनाती है, और सारे डायमंड ही वो बनाती है, वो कंपनी हमने 26% ली और $10 में उसके शेयर लिए. और $10 में शेयर लेने के बाद हिंदुस्तान जिंक और उसको दोनों को मर्ज करना हम चाहते थे. मर्ज करके दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी बन जाती, लेकिन वो $10 के शेयर $22 के भाव हो गए, और उसमें 90% फाइनेंसिंग थी, तो लोगों ने $4.9 बिलियन कमाए, हम नहीं कमा पाए. बट एक प्रोसेस बहुत अच्छा था, वो
रिग्रेट भी कह सकते हैं, लर्निंग भी कह सकते हैं, ये लेकिन हरदम रहता था कि कोई भी चीज असंभव नहीं है, बड़े से बड़ा काम भी हम सोच सकते हैं, देख सकते हैं, कर सकते हैं। और जो भी हम लोगों को कॉस्मोस ने जिस भी पोजीशन में रखा है उसी में हम अपनी अच्छे से अच्छा कर सकते हैं। अब दलाई लामा से मिले तो उन्होंने यही कहा कि मैं मॉन्क हूं और मैं अपनी मार्केटिंग करता हूं, मैं इतना अच्छा मॉन्क नहीं हूं लेकिन मार्केटिंग करना मेरा अधिकार है, मैं सबसे अच्छा मॉन्क हूं और मैं इस लाइफ में मॉन्क ही रह सकता हूं, मैं डॉक्टर नहीं बन सकता। अगर आप स्वीपर हैं टू बी अ बेस्ट स्वीपर, आप बिजनेस हैं तो आप अच्छे से अच्छा स्वीपर रहे, अगर यू आर ए मदर यू शुड बी बेस्ट मदर, ऑलवेज रिमेन फोकस्ड, रिमेन ऑन द ऑलवेज रिमेन ऑन द मोमेंट, दिस मोमेंट। आज अभी मेरे को और कुछ समझ में नहीं आ रहा है, खाली आप ही लोगों का चेहरा दिख रहा है, आप ही के बारे में सोच रहा हूँ, आप ही के बारे में सोच रहा हूँ कि मैं आपसे कैसे जुड़ जाऊं, आपसे कैसे मैं एक हो जाऊं, आपके साथ मैं कैसे कैसे क्या मैं कुछ कर सकूं जिससे कि आपको भी अच्छा लगे, मेरे को भी अच्छा लगे। रिग्रेट तो आप कह सकती हैं कि जो जवानी में मेरे को मस्ती करनी थी वो थोड़ी बहुत कम हुई, तो वो एक रह गया, तो कोई बात नहीं है, वो उसका उसके बदले में बहुत दूसरे बहुत अच्छे फल मिले। तो यही बातें हैं। शौक में तो खाली सिनेमा देखे, कुछ थिएटर देखे, स्पोर्ट्स कभी कुछ खेला नहीं, लेकिन सेंस ऑफ ह्यूमर हरदम रखा, हरदम खुश रहे, मैंने हरदम रखा। दो ही चीजें भगवान से मांगते हैं कि जवानी हरदम रहे और सेंस ऑफ ह्यूमर हरदम रहे, दो चीज हरदम रहे, और ये स्टेट ऑफ माइंड है। There's a lot of curiosity. आपकी वाइफ के बारे में आपने हमें कुछ बताया नहीं, किरण जी के बारे में थोड़ा बताएंगे? You know, I think all this appreciation for women must be starting from your wife. नहीं, हम लोग की शादी बहुत जल्दी हो गई, मैं आपको खुल के बोल सकता हूँ, मेरी शादी इनकी बड़ी बहन से होने वाली थी लेकिन मैं बम्बई चला गया। हमारे फादर ने सोचा कि कुछ स्मगलर हो गया कुछ, क्योंकि बम्बई जाने का मतलब है कुछ गलत काम करना, तो छोटी जगह में ऐसा ही रहता था, तो उन्होंने देखा कि मेरी लड़की खराब हो जाएगी, उन्होंने उसकी सगाई दूसरी जगह कर दी। जब मैं वापस आया तो हमारे फादर और दोनों दोस्त थे, तो उन्होंने कहा भाई एक लड़की तो चली गई लेकिन दूसरी लड़की छोटी है, वो 9th क्लास में अभी गई है, 8th से पास होकर 9th में गई है, छोटी है, 16 साल की है, आप चाहो तो उसे शायद देख सकते हो। तो बात हो गई, हमने कहा एज में डिफरेंस तो है लेकिन चलो शादी तो करके ही जाएंगे। तो शाम को मौका नहीं मिलता था मिलने का, ओल्ड फैमिली थी, तो एक शाम को मौका मिला, उससे पूछा कि भाई तुमने हमसे हाँ किया तो कोई ठीक है ना, तो बोली कि मेरे को क्या मालूम, पापा ने कहा कि बॉम्बे जाओगी, बॉम्बे में राजेश खन्ना रहता है और इसलिए मैंने हाँ कर दी। तो बहुत अच्छा लगा। फिर मेरे को बोली कि मेरे हाथ में इतनी ताकत है कि मैं अपने हाथ से ब्रिक्स को दो टुकड़े कर सकती हूँ। तो वहां से हमने अब जर्नी चालू की, उसकी जो कुछ भी मैं हूं आज मैं अपने वाइफ की वजह से ही हूं, इसलिए नहीं कि मैं उनके लिए बोल रहा हूं, बिकॉज क्राइसिस इतनी क्राइसिस आई कि सुबह कैसे होगी मालूम नहीं था, सुबह होगा तो क्या होगा पता नहीं है, और उस हालत में वो ही खड़ी रही दरवाजे पर, किसी ने दस्तक दी और लगा कि कोई मांगने वाला आया होगा तो मैं तो बाहर जा नहीं सका, वो ही जाके खड़ी हो गई, बोली कि क्या बात है बोली, और उसी ने सलटाया। तो वो जो क्राइसिस के टाइम में जो वो खड़ी रही, हर जगह लंदन भी आए, बॉम्बे भी आए, अमेरिका भी आए, कहीं भी आए, तो वहाँ हमारी बेटी का भी जन्म हुआ, तो बिजनेस में भी आज उनकी बहुत इच्छा है कि वो भी कुछ करें, तो उनकी बहुत इच्छा है कि वो बच्चों को शिक्षा कैसे दें, नानी की कहानियां बना के उन्होंने वोका अपना चालू किया है और उसमें रात दिन लगी हुई है, इतने प्रोड्यूसर आ रहे हैं, इतने लोग पापा पैक के सीईओ जो है वो ज्वाइन करना चाहते हैं, कि ये जो स्टोरी है इतनी अद्भुत स्टोरीज है जिसमें कि बात बात में बच्चों को आप क्या क्या सिखा देती हैं, उसमें वो रात दिन लगी हुई है, उससे भी हमको बहुत फायदा होता है। शाम को जितने भी आज हमारे पास हमारे कॉन्टैक्ट हैं, चाहे पॉलिटिशियन के कॉन्टैक्ट हैं, चाहे हमारे बैंकों के कॉन्टैक्ट हैं, चाहे हमारे जो टॉप ऑफिसर्स हैं, उनसे थोड़ा वो हमसे डरते भी हैं थोड़ा एक, लेकिन वो संभाल लेती हैं, वो बीच का गैप पूरा कर देती हैं उनसे बातचीत करके, उनको भाई साहब बोल के, उनके साथ में बैठ करके, तो ये जो गैप जो पूरा होता है उनकी वजह से ही होता है, अपने को वो विजिबल नहीं आता है
बट आप अल्टीमेटली देखेंगी तो वो बहुत बड़ा योगदान है और शी होल्ड हरसेल्फ वेरी वेल, शी एक्सरसाइज, शी डू योगा, शी और सिंपल सिंपलिसिटी तो देखिए तो बोलती है कि तो आपकी लाइफ की इच्छा क्या है, तो बोलती है मेरी एक ग्रैंड डॉटर है 6 साल की, मेरी इच्छा है मैं उसके साथ ही रहूँ, उसके साथ स्कूल छोड़ने जाऊँ, उसको लाके स्कूल से ले आऊँ, उसके साथ मैं कहानी करूँ, उसको मैं पढ़ाऊँ और उसी को धीरे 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 वो कॉलेज में जाएगी, कॉलेज में साथ जाते हुए देखूँ, यही मेरी इच्छा है। तो एक तरफ इतना सिंपल है, एक तरफ इतने बड़े अरमान हैं, तो अच्छा है बट सिंपल है। जो हमारे पास ये हमारा सनील लो आया है वो मैंने अद्भुत लड़का है, अद्भुत लड़का है, जो कि शुरू में ही वॉज ए गूगल में था, उसके बाद मैकेंजी में गया, मैकेंजी में सीनियर पार्टनर बना और उसने कहा कि मैं कभी बिजनेस में नहीं आऊँगा, मेरे को ये बिजनेस पसंद नहीं है, पैसे का लेन देन पसंद नहीं है, मैं प्रोफेशनली बहुत अच्छा हूँ, मेरे को सीनियर पार्टनर मैकेंजी में बनना है। हमने परसुएट किया उसको कि तुम टेक्नोलॉजी जानते हो, उसने टेक्नोलॉजी का बिजनेस चालू किया, आज उसकी वो जापान में बैठता है, जापान में, कोरिया, ताइवान में वो सेमीकंडक्टर का काम करता है, वेरी प्राउड ऑफ हिम एंड दोनों दे बोथ गेट लॉन्ग, क्योंकि 12-13 साल से जानते थे एक दूसरे को, इतना समझते हैं। तो हर बार लगता है कुछ काम खराब होने वाला है, उसको खराब मत सोचिए, खराब के बाद कुछ अच्छा होने ही वाला है, कुछ खराब के बाद अच्छा होने ही वाला है। तो ये छोटी सी फैमिली है, छोटी सी लाइफ है, मेरा बेटा है वो भी अपना अलग काम करता है दुबई में, उसने स्क्रैप का ही छोटा काम किया है, $1.5 million कमाता है और उसको यही है कि आई डोंट वॉन्ट टू बी सन ऑफ ए गन, आई वॉन्ट टू मेक माई सेल्फ स्ट्रॉन्ग एंड इज डूइंग वेल। अगर उसकी कैपेबिलिटी होगी तो वो इसका सीईओ भी हो सकता है, चेयरमैन भी हो सकता है, नहीं तो ही शुड डेवलप हिज ओन बिजनेस। हमको कोई इसका प्रेशर नहीं है, क्योंकि आज भी हमारी कंपनी, मैं कभी भी मैनेजिंग डायरेक्टर अपनी कंपनी का नहीं रहा। हम लोगों की कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि हम अपने से बढ़िया लोगों को रख सकें। लोग डरते हैं अपने से बढ़िया लोगों को रखने के लिए और उनको बोलने में कोई हर्ज नहीं है कि मेरे समझ में नहीं आ रहा, मेरे को समझा दो। जिसको ये बोलना आ गया कि आई डोंट अंडरस्टैंड, आई नीड हेल्प, जिसको ये बोलना आ गया आई नीड हेल्प, वो बहुत ऊंचा जाएगा। जिसको ये रिजर्वेशन है कि मैं सबको समझता हूँ, वो आगे नहीं बढ़ पाता है। That's really a very pointed statement and a very good lesson for all of us. Thank you, Anil ji, for this conversation. I'll open the floor to questions. I think Ujwala has some questions first. So, yes. Ujwala, you wanted to ask a question? Yes. Thank you very much. Thank you so much for this encouraging words, and your story is really truly inspiring to all of us. Aditi, I would like to ask you, microfinancing is one of the key solutions to poverty and to empower women. It can truly be a vehicle of change, especially in a country like India. Despite its strong potential, this sector faces challenges related to accessibility. What are your thoughts on this issue? Beautiful. Aaj microfinance mein 99% recovery hai. Corporate sector mein 65% recovery hai. To jo 1 lakh 1.5 lakh ke loan hai, 2 lakh ke loan hai, wo agar jitni zor se diye jayenge log, especially ladies ko, wo bahut bada kaam 10x hona chahiye. जिसकी भी जितनी फैक्ट्रियां हैं, जिसके भी जितने एस्टेब्लिशमेंट हैं, वहां पे अगर क्योंकि उनके कॉन्टेक्ट हैं, उनको मालूम है कौन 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 लोग हैं, अगर बैंक करना चाहती है, बैंकों के पास रिजर्व हैं, उनको अगर वहां बैठाएं और उनके जो कॉन्टेक्ट हैं, उनको जितने गांव वाले हैं, किसी को रिक्शा खरीदना है, किसी को चाय की दुकान लेनी है, किसी को भैंस खरीदनी है, किसी को पुराना लोन चुकाना है, किसी को घर देना है, ये पैसा पूरा रिकवर हो सकता है और इससे जबरदस्त खुशहाली आ सकती है। गवर्नमेंट ने ये बहुत बड़ा, ये कभी किसी ने सोचा ही नहीं था, लोगों को यही विश्वास था कि ये 1.5-2 लाख, 2.5 लाख देते हैं वो पैसा आएगा ही नहीं। 99% रिकवरी है, स्पेशली वुमेन की। बहुत सारी वुमेन लोगों ने तो ये 2.5-2.5 लाख रुपए इकट्ठा करके बैंक बना लिया, 25 लाख इकट्ठे करके लोगों को देना चालू कर दिया और लोगों को देकर उनको आगे बढ़ा रही है। तो ये जो विलक्षण बुद्धि है आप लोगों में, वो बहुत कम लोगों में है, तो ये जो इसको और प्रोत्साहन देना चाहिए, आप लोग भी बात उठाइए, हम भी बहुत जोर से उठा रहे हैं। सारी बैंक वाले जो हैं,
खाली 5% पैसा अपना माइक्रो फाइनेंस में अगर लगा देंगी तो करोड़ों लोगों का उद्धार हो जाएगा। और छोटे छोटे पैसे, आज इलेक्ट्रॉनिक का जमाना है, डिजिटल का जमाना है, अकाउंटिंग बहुत कम रखनी पड़ती है, कंप्यूटर इटसेल्फ भी बोल देता है कि यहाँ डिले हुआ, यहाँ पेमेंट नहीं आया। तो ये जो माइक्रो फाइनेंस का जो आपने बात उठाई है, ये बहुत बड़ी बात है। आप सब लोग भी इसको टेकअप करें और हर जगह पहुंचे जिसमें कि छोटे पैसे हर आदमी को दिए जाए, और इससे बहुत बड़ा देश में खुशहाली आएगी, छोटे छोटे व्यापार जमेंगे, लोग आगे बढ़ेंगे। सबसे प्रायोरिटी जो है फीमेल को देनी चाहिए। हमको एक भी फीमेल आज तक हमारे पास, आज अमेजॉन है, वॉलमार्ट है, ये सब हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हमारे नंदघर में, हमारे घर में, हमारे यहाँ से वो आदमी भेजते हैं, वो पैकिंग करा देते हैं खाने पीने का। हर गांव में कुछ न कुछ अलग चीज है, वो लेडीज बनाती हैं, उनको पैकिंग अच्छी नहीं बन पाती है, तो वो ये अमेजॉन वाले, ये वॉलमार्ट वाले उनको तैयार करते हैं, तैयार करके। और आज के दिन जो ये सर्विस जो चालू हुई है, वो ईमेल सर्विस जो चालू हुई है, वो इमीडिएटली वो सारे सब साथ में जुड़ जाते हैं और सब साथ में काम करने के लिए तैयार हैं। तो ये माइक्रो फाइनेंस आने से ये लेडीज को सबसे पहले फायदा होगा, जिसमें कि वो, अगर लेडीज के हाथ में पैसा आ गया और अगर वो सेल्फ सफिशिएंट हो गई तो देश बदल जाएगा। तो लेडीज को भी, आदमियों को भी, आप माइक्रो फाइनेंस की, आपकी बात बहुत अच्छी है। आई थिंक इस मीटिंग की सबसे बड़ी बात ये हुई कि माइक्रो फाइनेंस को हम भी आगे बढ़ाएंगे, आप भी आगे बढ़ाएं, हमारे जर्नलिस्ट भी बैठे हैं वो भी लिखें, और हम लोग इसको एक रूल बनवा दें गवर्नमेंट का, जो 5% पैसा, कम से कम भी 5-10% पैसा माइक्रो फाइनेंस में जाए। ओके, थैंक यू फॉर योर सजेशन, वी विल डेफिनेटली वर्क ऑन दिस। माय नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज, एडवांसिंग वुमेन्स इक्वालिटी कैन ऐड 12 ट्रिलियन टू द ग्लोबल ग्रोथ, सेज मैकिन्सी रिपोर्ट्स। यस अनिल जी, व्हाट आर योर थॉट्स ऑन इट? What can women do to take advantage of this rising wave of opportunities globally? नीचे से स्टार्ट करते हैं। आप अपने फैमिली के बिजनेस को, आप प्रोफेशन में कॉन्शियस रहिए कि आप लेडीज को प्रेफरेंस देंगी, और आप देखिए उसका फर्क आ जाएगा, आपका बिजनेस आगे बढ़ेगा, वो आगे बढ़ के अपना बिजनेस चालू करेंगी, कुछ अपना सोचेंगी, स्टार्टअप सोचेंगी। सबसे बड़ा बात है कॉन्शियसनेस आने का, कॉन्शियसनेस आने का सबसे बड़ा। अब आज के दिन ये हो भी रहा है, आप लोग भी आज प्रण लें कि हम लोग अपने फैमिली में भी बोलेंगे कि आप किसी को भी अपॉइंट कर रहे हैं, अगर वो 1 नंबर कम भी है तब भी आप उसको पोजीशन दीजिए। आप एक बार कॉन्फिडेंस उनको दे देंगी, अगर उनका उसमें दिल लग गया तो ये सारी इकोनॉमी चेंज हो जाएगी। अपने अपने घर में भी, जितने भी आपके बच्चे हैं, सामने वाले लोग आते हैं, आपके घर में काम करने वाले हैं, उनके बच्चों को भी, उनकी लेडीज को भी, उनके बच्चों को भी, स्पेशली गर्ल्स को आप बताएंगी कि आप जो, आप में जो भी हुनर है, आप उसमें अगर एक एक लोग, हम लोग एक एक लोग भी 10-10 लोगों को तैयार कर देंगे, आपका, मैं आपको, मैं एक्सपीरियंस से बोल रहा हूं, आपका पैसा वेस्ट नहीं होगा। आप कितना भी कमा लेंगी, जो इसमें आपको खुशी आएगी वो किसी में खुशी नहीं आएगी जब आप 10 लेडीज को, 10 लड़कियों को खड़ा कर देंगी, जो भी इसमें हुनर है, चाहे वो नौकरी दिलाना हो, चाहे उनको काम कराना हो, चाहे उनको स्किल डेवलपमेंट कराना हो, उनको अगर आप आगे बढ़ा देंगी, 10-10 का भी प्रण ले लेगी तो पूरा खेला बदल जाएगा। ये जो आप, ये नंबर जो आप बता रही हैं, हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा नंबर ही आ सकता है, क्योंकि हमारे यहाँ और दूसरे प्रपंच है नहीं। हमारे जो जो नीड्स है वो बहुत कम है और फोकस बहुत ज्यादा है, और लोग, सब लोगों ने बहुत तकलीफें देखी हैं। वो लोग जो बाहर में इतना आगे बढ़े लोग, क्योंकि मेरे को हरदम ये लगता है कि ज्यादा पढ़ाई लिखाई बहुत जरूरी है, बट वो पढ़ाई लिखाई ही जरूरी नहीं है,
पढ़ाई लिखाई से जो मन में पैशन, मन में डिटर्मिनेशन वो है, वो जो लड़कियों में है वो बहुत कम लोगों में है। उनको एक पहला पुश चाहिए, वो अगर आप लोग हम लोग सब मिलके पहला पुश देंगे तो वो आगे बढ़ेंगे। थैंक यू अनिल जी। आई थिंक ज्योत्सना वांटेड टू आस्क अ क्वेश्चन। ज्योत्सना अंगारा, ज्योत्सना जी आपको अनम्यूट करना पड़ेगा अपने आपको। ज्योत्सना वी कांट हियर यू। Joshna, unmute yourself. I have. Okay. Thank you. Host was not allowing. Anil ji, namaskar. Namaskar, Joshna. सबसे पहले तो आपको काफी नमन करूंगी मैं। आपने इतने अच्छे बात कहे। I wish there are enough men who are listening to you, because that is where we need the change. That is where we need the change. So, बहुत बहुत नमन आपको उस मामले में। मेरी आपसे एक्चुअली मोर देन अ क्वेश्चन एक गुजारिश है कि आप इतना स्टार्टअप्स वगैरह में यू कॉन्सेंट्रेट क्वाइट अ बिट टू एनकरेज स्टार्टअप्स, न्यू आइडियाज एंड एवरीथिंग, बट विमेन ऑलवेज फाइंड इट वेरी डिफिकल्ट टू गेट फंड्स, गेट इट फंडेड। वो बैंक रहे, वेंचर कैपिटलिस्ट रहे, एंजल फंड्स रहे, जो भी रहे, विमेन एंटरप्राइजेस ऑलवेज फाइंड इट वेरी डिफिकल्ट। अगर आप एक फोकस्ड ओनली फॉर विमेन एंटरप्राइजेस के लिए अगर एक फंड शुरू करेंगे अंडर योर गाइडेंस, दैट वुड बी लवली फॉर फ्लो, बिकॉज वी आर अ कम्युनिटी ऑफ विमेन एंटरप्राइजेस एंड विमेन एंटरप्रेन्योर्स अक्रॉस द कंट्री। सो दैट वुड बी अ फैबुलस सर्विस फ्रॉम योर साइड टू अस। चालू आप लोग मिलके चालू कीजिए। हम लोग कर ही रहे हैं, हम कर ही रहे हैं, बट वी नीड मेन टू कम फॉरवर्ड बिकॉज मेन आर नॉट कमिंग फॉरवर्ड। दैट इज बिकम अ चैलेंज। ये आप मन से बात हटाई दीजिए। कभी कभी क्या होता है कि सिर में दर्द होता है, जब तक कि आप उसको बार बार सोचते हैं दर्द हो रहा है वो आपको फीलिंग करता है। दर्द को छोड़ दीजिए, है ही नहीं उधर, वो दर्द है ही नहीं। आपको इक्वल वोट है, इक्वल राइट है, वो आप आगे बढ़ेंगी दरवाजा खुलता जाएगा। ये बात अपने को दिमाग से निकाल देनी है कि आप लोगों को फंड नहीं मिलता है, आप लोगों को अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है। अपने पॉजिटिविटी से ही आगे बढ़ते हैं। और आपने जो बताया, मैं आप लोग जो भी आप हमने भी ऑलरेडी वेदांता स्पार्क्स है हमारे यहाँ, हमारे यहाँ 2000 एंटरप्रेन्योर काम कर रहे हैं। दो चीज तो अपने को करनी पड़ती है, एक तो पावर ऑफ इग्नोरेंस। हम लोग जो चाहते हैं बहुत परफेक्शन चाहते हैं, उससे काम नहीं होता है। थोड़ा हम हरदम देखते हैं, थोड़ा सा पावर ऑफ इग्नोरेंस होना चाहिए कि देखी को अनदेखी कर दिया तो उससे इंकरेजमेंट मिल जाता है। और दूसरा पावर ऑफ डिप्लोमेसी कि अपने बात कर रहे हैं तो अपने बात कैसे करें जिससे कि अगले के दिल में चोट नहीं लगे। दो चीज हमें हरदम कोशिश करता हूं कि अपने अपने स्वभाव में रहे। तो आप कोई भी अगर आपकी स्कीम आप बना के भेजिए, आपको मैं पूरा विश्वास दिलाता हूं कि जो आप करेंगे उसका मैं पूरा सहयोग करूंगा। और आप लोग उसको आगे बढ़ाइए और उसमें जो भी हमारी तरफ से हमारे जो हम कर रहे हैं वो भी देंगे। हम तन मन और धन तीनों देंगे आपको। बढ़िया हिंदुस्तान में हार्वर्ड जैसी एक हमारे आज हम लोग 20-25-30 बिलियन डॉलर हिंदुस्तान से बाहर भेजते हैं और बाहर की जितनी यूनिवर्सिटीज हैं उसमें 20% फैकल्टी जो इंडियन है और सारे इंडियन हिंदुस्तान में आना चाहते हैं और चाहते हैं कि हिंदुस्तान में अच्छी यूनिवर्सिटी बने और ऐसी यूनिवर्सिटी बने जिसमें कि लिबरल आर्ट्स हो, जिसमें रिसर्च हो, एक ऐसी मेडिसिन डेवलप हो जिससे कि पूरी दुनिया बदली हो, स्किल डेवलपमेंट हो। अगर 3-4 ऐसी यूनिवर्सिटी अगर हिंदुस्तान में वर्ल्ड क्लास बने तो रिवर्स हो जाएगा, क्योंकि हम बाहर में हम बच्चों को भेजते हैं तो 40,000-50,000 से $1,00,000 भी लग जाते हैं। हिंदुस्तान में 10 से 15,000 डॉलर में
वो का वो कंफर्ट, वो की वो पोजीशन, वो की वो एजुकेशन, बेटर एजुकेशन मिल सकती है। और हमारे जो स्टूडेंट्स को जो 99% मार्क्स आते हैं आईआईटी में, जो मेडिकल में जो आते हैं, वो बहुत डिफरेंट क्लास के हो जाएंगे। तो ये यूनिवर्सिटी में भी दो तीन चीज मैं करना चाहता था। एक तो 8,000 बच्चों को उनके संस्कारी लड़के बच्चे बना दें, जो भी एजुकेशन 6 साल तक दी जाती है वो जिंदगी भर रहती है। तो 6 साल तक बच्चे तैयार हो जाएं, स्ट्रांग हो जाएं, जो 20 साल के बाद भी बोले हम मैं संस्कारी हूं, मैं नेबर की हेल्प करता हूं, मैं देश की हेल्प करता हूं, तो वो एक हो जाए, एक विमेन एम्पावरमेंट हो जाए। और तीसरा, रिसर्च और टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट के हिसाब से एक अच्छी यूनिवर्सिटी बने, जिसमें भी अभी भी बहुत इच्छा है, गवर्नमेंट की पॉलिसी भी अच्छी आ रही है, और आज के दिन वो ट्रांसफॉर्मेशन भी बहुत हो गया है, बिकॉज टेक्नोलॉजी आ गई है। आजकल टेक्नोलॉजी के माध्यम से आप, पहले मैं सोच रहा था 1 लाख स्टूडेंट्स बने, अभी 10 लाख स्टूडेंट्स को भी हम कवर कर सकते हैं, क्योंकि उनको हरदम कॉलेज में आने की जरूरत नहीं है, जहां से वहां से सीख सकते हैं बहुत कुछ टेक्नोलॉजी। वो भी डिजाइन चालू है, उसको भी हम करेंगे ही करेंगे, उसको भी करेंगे ही करेंगे, आप सबका सहयोग चाहिए। और उसमें भी हमने यही कहा है कि हमारे पास 30% फैकल्टी जो है वो लेडीज रहनी चाहिए। स्टार्ट विद दैट। A very simple question, but a lot of learning in this. What are your 3 mantras of success which has helped you to achieve what you wanted? What is the advice you want to give us all? जो मैं फॉलो करता हूँ जनरली, टू रिमेन हंग्री, रिमेन पैशन एंड नेवर गिव अप, नेवर गिव अप। So these are the passion is very important, hungry is very very important, और सपने देखिए, जितने सपने देखेंगे उतना मजा आएगा। रियल होने के बाद कम मजा आता है, सपने देखने में बहुत मजा आता है। ये आपकी लाइफ है, छोटी सी लाइफ है, इसमें यही मंत्र है कि इसको क्या बना दीजिए आप, और आप सब बना सकती है। आप तो लेडीज हैं, आप में तो, हम लोग के पास तो बहुत प्रॉब्लम्स हैं, हम लोग को एंट्री नहीं मिलती है, आप लोग जो कर सकती है वो कोई नहीं कर सकता है। और एज इज नो बार, मैं देखता हूं आज के दिन में एजेड पीपल, लेडीज लुक सो स्मार्ट। इंडिया में कभी कभी देखता हूं यंग लड़कियां भी वो बोलती हैं अपने में तो हो गया, अरे हो कहां गया, कुछ नहीं हुआ है। तो बहुत, आप लोग बहुत कुछ कर सकती है। यही 3 चीज मैं बोल सकता हूं कि रिमेन एब्सोल्युटली हंग्री। थैंक यू अनिल जी, फॉर द वर्ड्स ऑफ मोटिवेशन। आई थिंक वी ऑल एंजॉयड योर स्टोरी एंड द वे यू टोल्ड इट आल्सो, नॉट जस्ट इंस्पिरेशनल बट यू मेड इट वेरी एक्सेसिबल। यू टोल्ड इट इन सिंपल वर्ड्स बट वर्ड्स दैट रियली स्ट्रक होम विद ऑल ऑफ अस। आई मीन रियली थैंक यू सो मच, आई थिंक फ्रॉम ऑल ऑफ अस। एंड आई विल गिव द लास्ट वर्ड टू सुनीरा फॉर द वर्ड ऑफ थैंक्स, बट आई रियली एंजॉयड दिस कन्वर्सेशन। आई थिंक ऑल ऑफ अस हैव। थैंक यू। या ऑल ऑफ यू मस्ट प्रॉमिस मी that you will reach to different level, work hard and enjoy hard. Enjoy hard. Never leave that enjoyment is a part of life. Whatever you enjoy, make your dream fulfill. Aapko jo bhi samajh mein aa raha ho, music karna ho, dance karna ho, party mein jana ho, achhi dress pehni ho, jo bhi aapko karna ho, aap kar lijiye. To hi cheez hai ki apne sharir ko kharab nahi karna hai aur kisi dusre ko takleef nahi deni. To ek hi dharm hai. धर्म एक ही है कि हम किसी दूसरे को तकलीफ नहीं देंगे। That's really reflected in your, the way you do your work and in your words. Thank you so much, and Sunira, over to you for the vote of thanks. Thank you. Hello. Good evening, everyone. On behalf of Flow, I'd like to thank you, Anil ji. Thank you. For addressing us and sharing your very inspirational journey, a journey which is going to inspire us not only to reach our potential, but also to inspire us to contribute to nation building. Thank you, Priya, for moderating the session so excellently and seamlessly. A big thank you to the team of Vedanta for helping us put this together. Thank you, Rashmi, Anshu, Ankurita, and the IT team for all the support. And thank you, everyone, for joining us here today. आपने तो पीछे में तिरुपति जी की फोटो लगा रखी है। हर आदमी को एक हैंडल तो पकड़ के रखना ही पड़ेगा, चाहे माँ-बाप का पकड़ो। एक लोग बोलते हैं भ्रम है, भ्रम नहीं हो, सही है।
एक हैंडल तो आपको पकड़ना ही पड़ेगा, चाहे माँ बाप का पकड़ो, चाहे किसी भगवान का पकड़ो, चाहे किसी का पकड़ो, एक हैंडल तो पकड़ना ही पड़ेगा, उससे ताकत बहुत जबरदस्त आती है। तो आई विश ऑल ऑफ यू वेरी बेस्ट। आई हैव अ धीरज विथ मी। धीरज, यू वांट टू से एनीथिंग वन मिनट? धीरज इज टू वर्क इन वेरी हाई पोजिशन इन नीति आयोग, एंड उसने दो चार बार मेरे को सुना, बोला मेरे को हो गया, मेरे को तो आपके साथ काम करना है, तो रात दिन मेरे साथ लगा हुआ है। Anything, Dheeraj, you want to say? Thank you, Chairman. No, I think every time I hear you, I'm inspired. So I think that's the reason I joined Vedanta also. I think working with Chairman, one realizes that, you know, whatever one does, it's in a larger cause. And, you know, the national cause, nation building is core to business also. So whether you're working in government, and, you know, we always think, khali sarkar mein agar kaam kare, to desh ke liye kaam kare, but that's not true. Sab desh ke liye kaam kar sakte hain. चाहे जो भी करें हम. सो आई थिंक वेरी इंस्पिरेशनल सर, एंड दिस फोरम ऑफ कोर्स ग्रेट फोरम टू बी पार्ट ऑफ फिकी फ्लो. आई वर्क विद फिकी ऑन मेनी अदर इश्यूज, सो थैंक यू ऑल फॉर ऑर्गेनाइजिंग दिस, एंड वी लुक फॉरवर्ड टू टेकिंग सम ऑफ दीज आइडियाज फॉरवर्ड विद ऑल ऑफ यू इन द फ्यूचर. थैंक यू. रोमा, यू वांट टू से लास्ट वर्ड, एनीथिंग? थैंक यू चेयरमैन. आई थिंक इन दिस प्रेस्टीजियस फोरम, the way you've given the advice, and I'm seeing what all the ladies have been so inspired by what you've said. And what really inspired me today is each time I learn something new from you, Chairman, and that keeps my passion going. And you know that at this age I didn't want to come back to work, but you persuaded me, and I'm really enjoying every day working with you, Chairman. Thank you so much. You are the youngest. All the best. thank you, Chairman. Thank you very much. Thank you. थैंक यू वेरी मच. कैच अप अगेन. आप लोग कभी भी लंदन आए तो प्लीज बी इन टच. इट बी प्लेजर टू होस्ट यू, एनी ऑफ यू. सो मच. माय डोर्स आर ऑलवेज ओपन. थैंक यू. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. थैंक यू रोमा. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू धीरज. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू प्रिया.